सो मूवमेंट तो काफी जो रिस्ट्रिक्टेड था रिलीज हो गया. सांस लो, छोड़ो, सांस लो, छोड़ो. सांस लीजिए, छोड़िए. ये आपको ट्रेपेजियस में मसल्स में पेन है, ट्रेपेजियस में प्रॉब्लम है. तो अभी क्या हो रहा है कि मैं नेक का अलाइनमेंट आपको कर रहा हूँ तो मसल पुल हो रहा है. ये भी जो मैंने डिकम्प्रेशन किया इसमें क्या आपका नेक का मसल स्ट्रेच हो रहा है, पुल हो रहा है. तो आपको थोड़ा यहाँ पे फील हो रहा है क्योंकि वो स्टिफ है. पेन में मतलब वो स्टिफ है तो उस पर वो स्ट्रेच ले नहीं पा रहा है ऐसा. अगर वो फ्लेक्सिबल होगा तो पेन नहीं होगा. तो लाइक अब इजीली ले लोगे ये चीज़. पर क्या बोन अलाइनमेंट जरूरी है, इससे ब्लड सप्लाई बहुत इंप्रूव होता है. एंड देन फिर हम फिजियो करके वो मसल्स पे वर्क कर लेंगे तो वो प्रॉब्लम नहीं है ऐसा. नाइस. सो मूवमेंट तो काफी जो रिस्ट्रिक्टेड था रिलीज हो गया. बट थोड़ा सा मसल पे. यस, वो फिजियो करेगा अपने मसल्स के ऊपर वो भी चला जाएगा. Overall, are you feeling lighter now Yeah. after the Much better. alignment? Much Yeah, better? much better. Okay. I didn't know so many bones. Correct.